कंस्ट्रक्शन व्हील प्लंजर कटर सेट 4 पीस सेट है ये प्लास्टिक पे। इस कटर की मदद से आप फॉन्डेंट वर्क कर सकते हैं, जो कि इस तरह के तमाम शेप्स आप रेडी कर सकते हैं अपने घर पे और कलरफुल फॉन्डेंट से वर्क कर सकते हैं। बेसिकली इसे शेप देने के लिए यूज़ किया जाता है। ये प्लास्टिक पूरा 4 पीस सेट है। इसे आप अपने फॉन्डेंट पे प्रेस करेंगे, प्रेस आउट करेंगे तो ये शेप आपकी फॉन्डेंट पे आ जाएगा और इससे आप अमेजिंग थीम केक, कप्स केक पे फॉन्डेंट वर्क करके रेडी कर सकते हैं।